अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको टू डाउन का डिपार्चर दिखा रहे हैं। ये 2.5 घंटे लेट है। मुल्तान से डिपार्चर हो चुका है और इसको जियो 40 लीड कर रहा है। और ये ट्रैवलिंग करते हुए अब पेशावर से मुल्तान पहुंचे से मुल्तान से अब ये ट्रैवलिंग करते हुए कराची जाएगी। और इसका व्लॉग बना के आपको दिखा रहे हैं। इस वीडियो को देखें और एंजॉय करें।